अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदिल मोबाइल केयर में खुश आमदीद। मेरा नाम आदिल निसार है और आज की इस वीडियो में इन्फिनिक्स का मॉडल आया है। इसमें चार्जिंग का मसला है, चार्जिंग वाली पोर्ट अंदर से टूट चुकी है। तो अभी हम इसकी चार्जिंग वाली पोर्ट चेंज करेंगे। वो चेंज कैसे करते हैं आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह ताला। तो सबसे पहले हम ओपन करने से पहले इसकी सिम ट्रे को सिम ट्रे निकालनी ज़रूरी है, वरना ये बॉडी नहीं ओपन हो सकती। अभी इसकी बैक बॉडी को ओपन कर लेंगे। ये देखें जी, ये इसकी बैक बॉडी ओपन हो गई। नाजरीन, इसके दो बोर्ड होते हैं। इन्फिनिक्स के मोस्टली मॉडल में दो बोर्ड होते हैं। एक इसका बोर्ड वो नीचे होता है यहाँ पे, और एक बोर्ड ऊपर होता है। तो चार्जिंग वाली जो पोर्ट होती है ना जी, ये ऊपर वाले बोर्ड में नहीं होती। चार्जिंग वाली पोर्ट वो नीचे वाले बोर्ड में होती है। इसको हम ओपन करेंगे। ये ओपन हो रहा है। जितने भी इसके स्क्रूज हैं वो हमने सारे ओपन कर ले रहे हैं। बड़े ध्यान से मोबाइल को ओपन करते वक्त किसी भी किस्म का फोर्स या ताकत नहीं लगाते। यहाँ पे इसका लॉक है, यहाँ से इसको अनलॉक करेंगे तो इसका जो बैक है वो ओपन हो जाएगा। इसका गालिबन एक और पेच रह गया है, ये जी, ये स्टिकर के नीचे इसका पेच है, इसको भी ओपन कर लेंगे। ये जी, कवर इसका ओपन हो गया। अब नीचे उसका B2B जो बोर्ड होता है वो आ गया। इसके ऊपर ही चार्जिंग वाली पोर्ट लगी हुई है। ये आप देख सकते हैं कि चार्जिंग वाली जो पोर्ट है ना, ये टूट चुकी है। ये देखें, ये देखें, ये सामने से टूटी हुई है ये। अभी हम इसका बोर्ड बाहर निकाल लेंगे। ये एंटीने वाली वायर है, इसको हम अनप्लग करेंगे ऐसे। और ये जो B2B स्ट्रिप होती है इसको भी हम अनप्लग कर लेंगे। और इसका जो बोर्ड है इसको बाहर निकाल लेंगे। ये जी, इसके ऊपर हैंड फ्री पोर्ट भी लगी होती है, माइक भी है और चार्जिंग वाली पोर्ट भी है। अभी हम इसकी चार्जिंग वाली पोर्ट रिमूव करेंगे हीट गन की मदद से। इसको हीट देनी है, टेम्परेचर 340 है और इसकी एयर 50 रखी हुई है। मेल्ट हो गई है। अभी इसकी चार्जिंग वाली पोर्ट को उठा लेंगे। ये टूटी हुई है जो चार्जिंग वाली पोर्ट, इसको साइड पे रखेंगे और अभी इसके जो पॉइंट्स हैं उनको बना लेंगे। इसको पेस्ट लगा के और विक वायर की मदद से जो पॉइंट्स हैं उनको बना लेंगे। ये देखें, ये जगह खाली हो गई, ये जगह भी यहाँ से खाली हो जाएगी अभी। ये देख सकते हैं जी। इसको थोड़ा वॉश कर लेंगे। अभी हम इसके ऊपर पेस्ट लगा के इसके जो पॉइंट्स हैं इनको रिफ्रेश कर लेंगे, दोबारा सोल्डरिंग लगा लेंगे। ये इसकी नई वाली चार्जिंग पोर्ट है, ये बहुत अच्छी क्वालिटी वाली चार्जिंग पोर्ट है। इसको यहाँ पे रख के और इसको हम अभी सोल्ड कर देंगे, रीसोल्ड कर देंगे।
थोड़ी पेस्ट लगा लेंगे। ये सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको हम रीसोल्ड कर लेंगे। ये जो लेग्स हैं इसकी, जो 4 लेग्स इसको मैं अभी सोल्ड कर रहा हूँ, ये इसकी सपोर्ट के लिए हैं ताकि चार्जिंग वाली पोर्ट अपनी जगह पे बंधी रहे। इसको हम अच्छे से सोल्ड कर लेंगे। जिसका एक पॉइंट रह गया है इसको भी सोल्ड कर लेंगे। ये प्रॉपरली ये अपनी जगह पक्की हो गई है। अभी जिसको जो मेन पॉइंट्स हैं इसकी जो 5 लेग्स होती हैं उनको भी सोल्ड कर लेंगे। ये जी ये सोल्ड हो गया। ये देखें जी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत काम हुआ है। अभी हम इसको बोर्ड को लगा के तो चार्जिंग वाला मामला चेक कर लेंगे कि चार्जिंग वाला फॉल्ट ठीक हो गया कि नहीं हुआ। ये एंटीने वाली वायर दोबारा लगा लेंगे और बोर्ड को कनेक्ट करने के बाद इसके ऊपर दोबारा कवर लगा देंगे और सारे स्क्रू टाइट कर देंगे। एक स्क्रू रह गया है वो भी लगा लेते हैं। और अभी हम इसको चार्ज लगा के चेक करते हैं जी। चार्ज लगा दीजिए, देखिए हम नाज़रीन ये चार्ज कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।